जय श्री राम। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल ज्ञान तक हनुमान जी में। सनातन धर्म में तुलसी का बहुत महत्व है। तुलसी के पौधे को माता का रूप माना जाता है। आज हम जानेंगे कि तुलसी के पत्तों का प्रयोग किस रोग के लिए कैसे और कितनी मात्रा में करना चाहिए। सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति को ज्वर यानी बुखार हो, वह व्यक्ति 15 से 20 पत्ते तुलसी के ले और 4 से 5 काली मिर्च का काढ़ा पीने से बुखार का शमन होता है। बेरे रक्षण के लिए तुलसी बीज का एक चुटकी चूर्ण रात को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट लेने से बेरे रक्षण में बहुत मदद मिलती है। खांसी के लिए आधा चम्मच तुलसी रस में आधा चम्मच अदरक रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर चाटने से खांसी में लाभ होता है। कानों के रोग के लिए तुलसी के पत्तों को ज़्यादा मात्रा में लेकर सरसों के तेल में पकाएं। पत्ते जल जाने पर तेल उतारकर छान लें। ठंडा होने पर इस तेल की 1 से 2 बूंद कान में डालने से कान के रोगों में लाभ होता है। सर दर्द के लिए तुलसी के पत्ते और काली मिर्च पीसकर उनका रस निकाल लें। 1-1 बूंद रस कान में डालने से सर दर्द में लाभ होता है। वजन घटाने के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 नींबू व 25 तुलसी के पत्तों का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर सप्ताह में 2 से 3 बार प्रयोग करें। इससे वजन बढ़ने की समस्या दूर होगी। दोस्तों, ये था तुलसी के पत्तों का औषधि प्रयोग। आप सभी इस वीडियो को शेयर करें, लाइक और सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम।